नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रोहन मल्टीवर्ड यूट्यूब चैनल। और गाइस आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 25,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल्ड। दोस्तों बहुत दिनों से मैंने गेमिंग पीसी बिल्ड पे यार वीडियो बनाई ही नहीं थी, तो मैंने सोचा कि चलिए एक बजट में गेमिंग पीसी बिल्ड जो है वो करते हैं। तो अगर आप भी मज़ा लेना चाहते हैं अच्छी खासी वीडियो एडिटिंग का, साथ साथ आप 720p मीडियम से सब हाई सेटिंग्स पे जो है वो गेम्स को एंजॉय करना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को ऑफ कोर्स से देख सकते हैं, बिकॉज ऑल द कंपोनेंट्स वी हैव चोजन आर ब्रांडेड एंड दे आर वेरी मच केपेबल ऑफ वीडियो एडिटिंग एज वेल एज 720p high settings gaming. Okay guys, so without wasting any more time guys, let's get started. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सारे कंपोनेंट्स के बारे में, क्या उनके प्राइसेस हैं, और स्टेप बाय स्टेप जो है उनका इन डेप्थ डिस्कशन भी जो है वो करने वाले हैं। ओके गाइस, तो ये पीसी जो है लगभग 25,000 रुपीज़ के अंतर पड़ेगा, लगभग 26 से 27,000 जो है इसका प्राइस जो है वो हो जाता है। तो चलिए गाइस लेट्स स्टार्ट। तो शुरुआत करते हैं अपने प्रोसेसर के साथ। तो प्रोसेसर में हमने यूज़ किया है वाली AMD Ryzen 3 2200G। ये एक बहुत ही अच्छी APU है। APU का मतलब होता है एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट, और यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी जो है वो अच्छी खासी परफॉर्मेंस ये प्रोसेसर दे देगा। 3.7 गीगाहर्ट्ज़ की जो है वो इसकी स्टॉक फ्रीक्वेंसी है गाइस। साथ ही आता है ये वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ, जो कि 720p में सब हाई सेटिंग से मीडियम सेटिंग्स पे गेम को जो है वो अच्छे से प्ले जो है वो कर सकता है। इस प्रोसेसर में गाइज आपको मिल जाएंगे 4 कोर 8 थ्रेड, मतलब सीधी बात की जाए तो यहाँ पे हाइपर थ्रेडिंग जो है आपको अनेबल्ड मिलेगी। TDP है इसके 65 वॉट की। और अगर मैं बात करूँ इसके प्रेडेसेसर Ryzen 3 1300X के बारे में, तो ये उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा है गाइस, क्योंकि उसमें भी एक्चुअली 4 कोर और 8 थ्रेड्स आपको मिलती थी, और वो 7,000 रुपीज़ का था। ये 9,000 रुपीज़ का है, लेकिन इसमें आपको वेगा 8 ग्राफिक्स मिल जाती है, जो आपको 720p गेमिंग जो है बहुत ही अच्छे से जो है वो करवा देती है। साथ ही साथ इसमें आपको रैथ कूलिंग प्रिज्म भी साथ में मिल जाएगा, जो कि स्टॉक कूलर है, इसलिए आपको अलग से स्टॉक कूलर भी लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके गाइस, ये है AM4 सॉकेट वाला, और ये पड़ेगा लगभग हमें 8400 रुपीज़ का। ओके गाइस, तो इसकी जो स्टॉक फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है गाइस, एंड मोर द स्टॉक फ्रीक्वेंसी लेस आर द चांसेस ऑफ योर GPU बीइंग बॉटलनेक बाय योर APU। ओके गाइस, तो यहाँ पे तो हम ग्राफिक कार्ड जो है वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, विदाउट ग्राफिक्स कार्ड जो है यहाँ पे हम पीसी बिल्ड कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपका प्रोसेसर जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो कारगर सिद्ध होने वाला है, क्योंकि वेगा 8 ग्राफिक्स मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा क्रिएशन है AMD द्वारा। ओके गाइस, तो गाइस चलिए आते हैं अपने मदरबोर्ड पे। तो मदरबोर्ड में हमने चूज़ किया है गाइस MSI का A320M Pro VDS प्रोसेसर बेस्ड मदरबोर्ड, जो कि AM4 सॉकेट प्रोसेसर्स के लिए जो है वो रिलायबल है। साथ ही साथ ये एक माइक्रो ATX मदरबोर्ड है, जो कि आपको DDR4 रैम जो है वो सपोर्ट करता है, और साथ ही साथ सपोर्ट करता है AMD Ryzen के 7th जनरेशन के एथलॉन सीरीज, साथ साथ एथलॉन प्रोसेसर भी जो है वो सपोर्ट करता है। सबसे अच्छी बात इस प्रोसेसर के बारे में ये है गाइस कि ये DDR4 1866 मेगाहर्ट्ज से लेकर 3200 मेगाहर्ट्ज तक की ये सपोर्ट करता है। ये ऑडियो बूस्ट भी जो है वो सपोर्ट करता है, मतलब आप अपने ऑडियो को जो है अच्छी तरह बूस्ट कर सकते हो, जिसको हम SDebug ट्रबल शूट कंपैटिबिलिटी कहते हैं। और इसके थ्रू आप जो है बहुत ही अच्छी VR एक्सपीरियंस, मतलब वर्चुअल रियलिटी गेमिंग की आप एक्सपीरियंस जो है वो कर सकते हो। ओके, और साथ साथ आपको यहाँ पे 8 USB पोर्ट्स भी मिल जाते हैं, और HDMI भी जो है वो सपोर्ट करता है। अब क्या प्रॉब्लम होता है कि बहुत लोग जो है वो जब मदरबोर्ड लेने जाते हैं तो उन्हें बेसिकली DVI वाला मदरबोर्ड जो है वो ले लेते हैं वो कभी कभार। और अब मैं बता रहा हूँ कि अगर आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी गेमिंग करनी है गाइस, तो HDMI के बिना तो अब काम चल ही नहीं सकता। HDMI आप लोग जानते ही होंगे क्या होता है, हाई डेफिनेशन मीडिया इंटरफेस, आप लोग जानते ही होंगे। DVI एक था जब उसका टाइम हुआ करता था जेब्रॉनिक्स के मदरबोर्ड्स के टाइम पे, और DVI का टाइम अब गया, बिकॉज HDMI की जो डेटा ट्रांसफ़र रेट है गाइस वो DVI से काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए उसे जो है आज के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा प्रेफर किया जाता है टू DVI। ओके गाइस, तो ये बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है गाइस, मेरे ख्याल से मुझे तो बहुत पसंद आया ये वाला मदरबोर्ड, और साथ ही साथ ये पड़ेगा हमें लगभग 4200 रुपीज़ का। ओके गाइस, तो चलिए गाइस अब बात करते हैं अपने रैम की। तो रैम में हम लोग यूज़ कर रहे हैं गाइस, पिछली बार जो हमने यूज़ की थी Corsair Vengeance LPX 8GB DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज़ की, वो इस बार हम लोग ये नहीं यूज़ कर रहे हैं। इस बार हम लोग कुछ अलग यूज़ कर रहे हैं, और वो है ताकतवर लो पावर कंज्यूम करने वाली HyperX Fury किंगस्टन के द्वारा 8GB DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज़ नॉन ELCC बफर्ड वाली रैम, जो कि बहुत ही ज़्यादा लो कंजम्पशन पावर वाली है। साथ साथ इस रैम को जो है वो आप बूस्ट भी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी गेमिंग एक्सपीरियंस आपको जो है वो ये रैम जो है वो प्रोवाइड कर देती है। ओके गाइस, तो बहुत ही शानदार ये वाली रैम है, और ये रैम पड़ेगी हमें लगभग 6000 रुपीज़ की। ओके,
तो गाइस चलिए आते हैं अब अपने पावर सप्लाई पे। तो पावर सप्लाई यानी कि SMPS में हम लोग ने चूज़ किया है कॉर्सर का VS 450 वॉट, जो कि लगभग 450 वॉट की जो है वो पावर आउटपुट जो है वो प्रोवाइड करता है। और साथ ही साथ जो है ये बहुत ही कम प्राइस में जो आपको अवेलेबल हो जाता है। ये पड़ेगा आपको लगभग 2500 रुपीज़ का। ये मैंने क्यों इंक्लूड किया, ये है एक्चुअली फ्यूचर प्रूफ कि अगर आप फ्यूचर में अगर आप इसमें ग्राफिक कार्ड भी अगर आप लगा लेते हो, बड़े बड़े ग्राफिक कार्ड जैसे कि GTX 1050 Ti या फिर 1060 आप लगा लेते हो, तो ये 450 वॉट की पावर सप्लाई आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रेफरेंशियल रहेगी, बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छी जो है वो परफॉर्मेंस मिल जाएगी और किसी भी तरीके की जो है वो पावर की जो है वो लैकेज जो है वो लैक नहीं करेगा आपका जो ग्राफिक कार्ड। ओके गाइस, तो गाइस चलिए आप आते हैं अपने हार्ड डिस्क पे। तो यहाँ पे इंटरनल हार्ड डिस्क में हम लोग ने यूज़ की है पौराणिक कालों से चली आ रही WD की ब्लू 1 टेराबाइट की हार्ड डिस्क, 7200 RPM पे चलने वाली, बहुत ही ज़्यादा मतलब पॉपुलर है यार। उसके बारे में तो मैं जितनी भी तारीफ़ करूँ मैं कम है, क्योंकि मेरे पास भी जो है वो WD की ही हार्ड डिस्क है और ये सबसे ज़्यादा बिकती है, 7200 RPM वाली है। मतलब आज की जो है वो रेट पर मीडिया बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है और ये फ्यूचर में भी ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी गाइज, और गेमिंग एक्सपीरियंस के लिए तो ये सब जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। ओके गाइज, पिछली बार तो हमने जो यूज़ की थी सीकेट की बैराक्यूडा, उसकी प्राइस जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हो गई है, इसके लिए प्रेफरेंशियली हम लोग ने जो है यहाँ पे WD की हार्ड डिस्क जो है वो यूज़ की है। और यहाँ पे जो प्राइस आपको मिलेगा ये हार्ड डिस्क का, और वो है लगभग 3000 रुपीज़ का। ओके गाइस, अच्छा जो मैं आपको प्राइसेस बता रहा हूँ गाइस ये एक्चुअली ऑफलाइन मार्केट के हैं, क्योंकि ऑफलाइन मार्केट में आप बाई करोगे गाइस तो आपको बेसिकली 400, 500, 600 इवन 1000 की भी जो है बचत मिल जाती है, क्योंकि अमेजोन पे जो है वो आपको प्राइस है तो कम भी मिल सकता है, ज़्यादा भी मिल सकता है। ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको प्राइस थोड़ी सी ओवर प्राइस मिलती है, क्योंकि अमेजोन पे तो आप बार्गेनिंग कर नहीं सकते हो, लेकिन आप ऑफलाइन जब बाई करोगे तो आप अच्छी खासी बार्गेनिंग कर सकते हो, जिससे जो आपको एक प्रेफरेंशियल प्राइस पे जो है वो PC बिल्ड जो है वो करने को मिल जाएगा। ओके गाइस, अब आते हैं आप अपने लास्ट फॉर्म पे। लास्ट है भाई अपना गेमिंग कैबिनेट। कैबिनेट कौन सा चूज करेंगे? कैबिनेट ही तो वो पार्ट होता है PC का, कैबिनेट ही तो वो चीज़ है जो इतनी शानदार लगती है, इतनी गेमिंग, जो आपके कंप्यूटर को बीस्ट दिखती है, बिल्कुल जिससे कंप्यूटर आपका बीस्ट दिखता है और आपकी कंप्यूटर की जो स्पेक्स ना आपकी कैबिनेट ही देख के पता चल जाती है। ओके गाइस, तो कैबिनेट में हमने चूज़ किया है गाइस BBC की तरफ से, क्योंकि BBC ने हाल ही में बहुत ही शानदार जो है वो गेमिंग कैबिनेट्स निकाले हैं, तो उसी में से एक जो है हम लोग कैबिनेट जो है वो चूज़ कर रहे हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पे हम चूज़ कर रहे हैं BBC का O66BB, जो कि बहुत ही शानदार मेरे ख्याल से, क्योंकि 3 LED ब्लू LED फैंस इसमें लगे हुए हैं गाइस, जो आपके मतलब आपको ना फील देंगे कि हाँ क्या गेमिंग PC है मेरा, ये आपको फील जो है वो मिलने वाली है ऐसे गेमिंग कैबिनेट को देख के। ओके गाइस, इसमें आपको 2 SSD स्लॉट मिल जाएंगे, जिसमें आप जो SSD आप इंस्टॉल कर सकते हो, जितने भी आप इंस्टॉल करो, 256GB 512GB आप पे डिपेंड करता है। साथ साथ आपको 3 यहाँ पे ड्राइव बेस मिल जाएंगी 3.5 इंच की, और यहाँ पे आपको 3.0 USB पोर्ट जो भी है, 2 आपको 3.0 USB पोर्ट भी जो है वो देखने को मिल जाएंगे। ओके गाइस, तो ये है भाई घातक, और ये एक्चुअली ATX मदरबोर्ड्स के लिए जो है वो बना हुआ है, और ATX PC बिल्ड्स के लिए जो है बना है, लेकिन हम तो चूज़ कर रहे हैं माइक्रो ATX, तो मतलब हमें मदरबोर्ड स्टैंड ऑफ जो है वो यूज़ करना पड़ेगा फॉर इंस्टॉलिंग अ मदरबोर्ड। ओके गाइस, तो ये है सबसे ताकतवर चीज़ है, क्योंकि गेमिंग कैबिनेट के बिना आपकी गेम, आप लाख आप गेम बहुत अच्छा आप अपना PC दिखा दो, लेकिन आप कैबिनेट अच्छा नहीं रहोगे ना, तो वो बीस्ट जो आपके गेमिंग की जो है वो पावर है आपके PC की, वो पता नहीं चलती है। गाइस, ये था हमारा PC बिल्ड, छोटा सा वीडियो PC बिल्ड पे। आई होप आप लोग को पसंद ज़रूर आया होगा गाइस, बिकॉज आई हैवंट इंक्लूडेड अ ग्राफिक कार्ड, बिकॉज आई ऑलरेडी हैव एन APU विथ Vega 8 ग्राफिक्स। आप जानती हैं Ryzen 3 2200G है इसका नाम। अगर आप चाहें तो Ryzen 5 2400GB जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो अपना बजट जो है वो लगभग 30,000 रुपीज़ का जो है करना पड़ेगा, क्योंकि Vega 11 ग्राफिक्स जो है Vega 8 से ज़्यादा पावरफुल है गाइज, और वो 720 क्या वो 1080p गेमिंग भी आपको लो सेटिंग्स पे जो है, लो से मीडियम सेटिंग्स पे आपको करवा सकती है। ओके गाइज, तो आशा करता हूँ गाइज आज की PC बिल्ड जो है आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। ये PC बिल्ड बेसिकली उन लोगों के लिए है जिन लोगों को मीडियम गेमिंग करना जो है वो पसंद है। मतलब आप इस पर बहुत ही शानदार गेम जैसे कि Assassin's Creed, Syndicate, ओरिजिन्स वगैरह, ये तो आप प्रेफरेंशियली आप अच्छी सेटिंग्स पे नहीं चला पाओगे। इवन PUBG आप नहीं चला पाओगे यार, PUBG में तो अच्छे गेम फिसड्डी, अच्छे पीसीस फिसड्डी निकल जाते हैं उसके सामने। लेकिन हाँ, आप GTA 5, Fortnite, ये सब जो है आप मीडियम से सब हाई सेटिंग 720p पे आप रन कर सकते हो। ओके गाइस, तो आशा करता हूँ गाइज आज के PC बिल्ड आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये PC बिल्ड पसंद आया, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, अगर आपको ये कंपोनेंट्स पसंद आए,
तो आप इस वीडियो को जरूर से लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना रिव्यूज़ देना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये कंपोनेंट्स कैसे लगे और क्या अच्छे कंपोनेंट्स और इससे हो सकते हैं, मेरे को जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ओके गाइस, एंड लास्टली चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा गाइस। अगर आपको ऐसी पीसी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस जो है वो देखनी है, अगर आपको गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखनी है, साथ साथ आपको मॉड से रिलेटेड वीडियोस देखनी है, तो हम आपसे अगली वीडियो में गाइस। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, गेमिंग करते रहिए, मौज करते रहिए, मस्ती करते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।